हेलो दोस्तों, साउंड एंड टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का वीडियो है और एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर। बहुत लोगों के दिल में एक क्वेश्चन होता है कि भाई श्योर की तरफ से एसवी सीरीज का जो माइक्रोफोन होते हैं वो कैसे होते हैं, उसको हम किसके लिए यूज़ कर सकते हैं, वो किसके लिए रिकमेंडेड है। तो फिर उसके लिए मैं ले आया श्योर की तरफ से SV100 जो मार्केट में अवेलेबल होता है वो वाला माइक्रोफोन। ये हम अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका प्राइस डिटेल्स जानेंगे, इसका साउंड टेस्ट करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि इसको हम किसके लिए बेस्ट यूज़ कर सकते हैं। सो चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये रहा इसका बॉक्स कंटेंट। बॉक्स में आपको माइक्रोफोन मिल जाता है, उसके साथ श्योर की तरफ से एसवी सीरीज में ही सिर्फ माइक्रोफोन कनेक्टिंग वायर दिया जाता है, पर इसमें कोई माइक्रोफोन को रखने के लिए कैप नहीं मिलता। सो फिर देख लेते हैं माइक्रोफोन को थोड़ा। देखिए यहाँ आपको श्योर की तरफ से एक ब्रांडिंग मिल जाता है, उसके साथ यहाँ नीचे श्योर का जो 3D होलोग्राम होता है वो दिख जाता है आपको। यहाँ ओरिजिनलिटी का साइन दिया जाता है और ये है भाई माइक्रोफोन का प्रीमियम वाला लुक। इसको अगर ओपन करेंगे तो फिर देख लेते हैं। ये देखिए इसका जो किट दिया गया है वो भी श्योर की तरफ से आती है, पर यहाँ कोई श्योर का होलोग्राम देखने को नहीं मिलता जो कि SM58 में SM57 में दिखा जाता है। ये है श्योर का जो SV100 है उसका ऑपरेटिंग मैनुअल। इसको अगर ओपन करेंगे तो यहाँ आखिर में आपको पोलर पैटर्न दिख जाएगा। तो देखिए इसका जो पोलर पैटर्न है ये 50 हर्ट्ज से फ्रीक्वेंसी स्टार्ट होके यहाँ तक आता है करीब करीब 16K हर्ट्ज तक, जिसके लिए इसका मिड रेंज और शार्प रेंज का क्वालिटी बहुत खास रहता है। और इसका पोलर पैटर्न भी आप देख सकते हैं, जिसके वजह से मैं तो रिकमेंड करूंगा यार कि ये आप तबले के चाटी के लिए, ढोल के चाटी के लिए और स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट आपके पास हो जैसे कि गिटार, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको साइड वोकल्स के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। सो इसका साउंड टेस्ट अगर करेंगे तो फिर हमको पता चल जाएगा कि एक्चुअली में ये रिस्पॉन्स कैसे करता है। दोस्तों ये है श्योर SV100 का साउंड टेस्ट, जिसका साउंड टेस्ट में आप देख सकते हैं कि इसके अंदर से जो भी फ्रीक्वेंसीज आ रहे हैं वो ज़्यादातर शार्प के फ्रीक्वेंसीज हैं। तो मैंने जो कहा था ये आपके वोकल्स के लिए एकदम भी परफेक्ट नहीं होगा। ये वोकल के लिए एंट्री लेवल माइक्रोफोन माना जाता है, पर अगर आप पर्सनली काम करते हो, स्टेज प्रोग्राम करते हो तो फिर ये शार्प सेक्शन के लिए यूज़ करो। लेदर इंस्ट्रूमेंट के लिए यूज़ करना चाहो तो वहाँ शार्प सेक्शन में, और स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट के लिए ये स्पेशली रिकमेंडेड है। जैसे कि एक्वास्टिक कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो उसके लिए श्योर का SV100 आप यूज़ कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। इसका आपको जो आउटपुट मिलेगा वो चौंका देगा, ये मैं वादा करता हूँ आपसे। तो जी ये था श्योर SV100 का साउंड टेस्ट जो कि आप लोगों ने खुद सुना। अब इसके प्राइस डिटेल्स के ऊपर थोड़ा बात कर लेते हैं। ये जो श्योर का SV100 माइक है 1600 के अंदर आपके लोकल मार्केट में आसानी से मिलता है दोस्तों। ये अगर आप शार्प सेक्शन के लिए लेना चाहते हैं, बहुत टाइम हमको पूछा जाता है कि भाई हमारे तबला के शार्प के लिए कोई माइक्रोफोन बता दो, ढोलक का शार्प के लिए कोई माइक्रोफोन बता दो। तो ये भाई आपके ढोलक और तबला के शार्प के लिए रिकमेंडेड माइक्रोफोन होने वाला है जो कि ब्रांडेड श्योर की तरफ से आती है। दोस्तों आज का वीडियो था यहीं तक, फिर मिलते हैं नए किसी प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।